अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है वो अपनी टाइपिंग की स्पीड, जो लेसन आते हैं एनटीएस पीटीएस वगैरह में, उसमें आप अपनी टाइपिंग स्पीड कौन सा लेसन जो है वो आप चॉइस करके वो आप कर सकते हैं। और वो टेस्टों में आता है जो आपने टाइपिंग की स्पीड आपने इनिशियल टेस्ट क्लियर की और फिर टाइपिंग टेस्ट की स्पीड आती है, तो आपको कौन सा लेसन जो है वो सही है वो आप कर सकते हैं। वो मैं आपको आज लेसन शेयर कर रहा हूँ कि आप कौन सा लेसन यूज़ करके अपनी टाइपिंग स्पीड, जो भी एनटीएस या पीटीएस ओटीएस यूटीएस जो भी टेस्टिंग सर्विस है वो कौन सा लेसन देती हैं, कौन सा, वो भी मैं आपको बताऊंगा। बेसिकली ये टाइपिंग मास्टर 10 है। यहाँ पर एनटीएस पीटीएस ये टेस्टिंग देते हैं। मैं यहाँ पर देखें ये लेसन हैं, ये सारे लेसन है, A to Z सारे लेसन है। बेसिकली वो 2 मिनट की टेस्ट लेते हैं और आपको इन 2 मिनट में अच्छा परफॉर्म करना होता है। 30 से ऊपर टाइपिंग टेस्ट अगर आपकी हुई तो वो पास कर देंगे। अभी मैं यहाँ पर टाइपिंग कर रहा हूँ, ये देखिए आप मेरी टाइपिंग स्पीड भी चल रही है, यहाँ पर टाइम भी चल रहा है। तो आपको वैसे ही वो सारा लेसन देंगे और आपको पूरा लेसन को पूरा करना होगा। और उसी टाइपिंग स्पीड की एवरेज में, अगर आपकी एवरेज कुछ कम है तो वो आपको, जाहिर सी बात है, वो आपको नहीं उठाएंगे किसी भी टाइपिंग टेस्ट में। आईटी की टाइपिंग टेस्ट हो या फिर वगैरह असिस्टेंट की, या कोई भी टेस्ट हो किसी भी जॉब के लिए, तो आपको यहाँ पर उतनी टाइपिंग की टेस्ट होना लाजमी है। ये 2 मिनट का लेसन है। यहाँ पर देख सकते हैं मेरी टाइपिंग स्पीड, मैं अपनी टाइपिंग स्पीड यहाँ पर कर रहा हूँ। टाइपिंग में ये पहला लेसन है, यहाँ पर आप पहले लेसन को कर सकते हैं। ये देखिए जी। तो इसी तरह आप 1 मिनट हो गया है, इसी तरह आप अपनी जो है ना टाइपिंग टेस्ट कर सकते हैं। और ये बेसिकली फर्स्ट लेसन है। और फर्स्ट लेसन पहले वाले जो है ना 4-5 वो लेसन आते हैं टाइपिंग टेस्ट के लिए। मैंने भी काफ़ी टेस्ट दोस्तों मैंने भी काफ़ी टेस्ट दिए हैं। तो वो पहले 5 लेसन है ना, वो उसमें से देते हैं। तो आपको यहाँ पर ये लेसन को अच्छी तरह से करना होगा, क्योंकि अगर ये आ गया या दूसरा आ गया तो आपके लिए मसला हो जाएगा। आप देख सकते हैं टाइपिंग टेस्ट, यहाँ पर जो मैं टाइपिंग मास्टर पे कर रहा हूँ, टाइपिंग मास्टर 10। याद रहे आपको टाइपिंग मास्टर 10 होना लाजमी है, क्योंकि तकरीबन टेस्टिंग जो है ना वो सारी की सारी टाइपिंग मास्टर 10 पे लेते हैं। ये टाइम पूरा हो गया। अभी देखें 2 मिनट में मेरी 50 स्पीड है। नेट स्पीड जो है 50 है, वो ग्रास स्पीड है 56 है, और एक्यूरेसी 89 है। तो आपको ऐसा ही करना पड़ा। थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू फ्रेंड्स।